देखिए भैया इतना दबा हुआ ये मेस। जबरदस्त मेसी, जबरदस्त मेसी, मेसी निकल गया भाई लोग। मेसी, मेसी ये देखो कितना गड्ढे में था। देखो भाई ये लाइन वालों का काम है। जो पाइप लाइन खनाया था उसी में धंस गया था ट्रैक्टर। देखो ये देखो स्वराज मेसी है। निकाल